गाइस मैं ये ग्लव्स भी लाया था नए, एंड चेक करो कैसे हैं। दिल्ली चलेंगे, वहीं होगा सारा काम अपनी गाड़ी का। चला भी चल वो गाइस आपके सामने कह रहा है ये। चलो अभी चल। तो वाइजर के लिए मैं इतनी जगह हो गया है, इतनी जगह हो गया है, यहाँ तक कि शोरूम का भी आ गया। हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। आप लोग सोच रहे हो कि बहुत टाइम व्लॉग आ रहा है, एंड हाँ बहुत टाइम बाद आ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। मैंने बीच में व्लॉग नहीं बनाया था 2 व्लॉग बनाए थे, एंड दोनों के दोनों ही मेरे करप्ट हो गए। पता नहीं क्या सीन हुआ, मुझे नहीं पता कि क्या हुआ। कि अभी मैंने बीच में अभी कुछ दिन पहले आप लोग को जानते होंगे कि रोहित पहाड़ी व्लॉग, जिनके 1.5 लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर, उनके मीटअप में भी गया था। KTM शोरूम में जो उन्होंने एक नई बाइक निकाली थी, वहाँ भी गया था। वहाँ का व्लॉग भी मेरा डिलीट हो गया। मुझे नहीं पता चल रहा है क्या सीन हो रहा है। और आज मैं ब्लॉग फिर से स्टार्ट कर रहा हूँ। पूरा चेक करूँगा हर बार कि जब मैं रात को एडिट करने बैठता हूँ तभी देखता हूँ, मैं दिन में नहीं देख पाता हूँ। जब भी ब्लॉग करता हूँ, मैं कोई सी भी क्लिप बनाता हूँ तो मैं चेक नहीं करता हूँ। आज मैं पूरी क्लिपें चेक करूँगा शुरू से लेकर एंड तक। बार बार बीच में चेक करता रहूँगा कि सही आई है, नहीं बनी है, नहीं या क्या हो रहा है सीन मेरे साथ। तो मिलते हैं सीधा बाइक पर। आज बाइक में भी थोड़ा सा काम है। बाइक में जो है एक आगे का वाइजर लगवाना है, और अपने चैनल का नाम भी लिख पाएंगे, एंड गाड़ी को भी धुलवाएंगे। बहुत टाइम हो गया गाड़ी भी नहीं धुली है। और धन्यवाद बोलना चाहता हूँ। कुछ लोग तो समझ गए होंगे क्यों बोल रहा हूँ, और क्योंकि हमारे चैनल पर जो है 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं आज। बहुत ज़्यादा खुश हूँ मैं, एंड यानी कि 1000 सब्सक्राइबर पूरे कंप्लीट हो चुके हैं, तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ। एंड अभी चलते हैं फटाफट से बाइक पर। बहुत ज़्यादा लेट हो गया हूँ, मैंने सारा सामान निकाल लिया है यहाँ, हेलमेट वगैरह, और फटाफट से मिलते हैं आप लोगों को बाइक पर। गाइस यहाँ खड़ी है अपनी बाइक, तो इसको निकालते हैं फटाफट से, एंड इसको वॉश भी कराना है, बहुत ज़्यादा गंदी हो रही है। तो दोस्तों फाइनली निकल चुका हूँ मैं घर से, एंड अभी जो जा रहा हूँ मैं हल्द्वानी। जैसा कि मैंने बताया कि आज अपने बाइक में एक वाइज़र लगवाना है आगे, और गाड़ी को धुलवाना भी है। सबसे पहले तो गाड़ी को ही धुलवाएंगे, वाइज़र बाद में लगवाएंगे, क्योंकि उसमें जो है चैनल का नाम भी लिखवाना है आज। क्योंकि मैंने सोचा था जब मेरे 1K कंप्लीट हो जाएंगे तो मैं अपने चैनल का नाम लिखवाऊँगा अपनी बाइक पर। तो यहाँ पर जो एक वाइज़र आता है, तुमने देखा भी होगा, यहाँ पर वाइज़र होता है एक ब्लैक कलर का, एंड वो नहीं था इसमें लगा हुआ, तो उसको लगवाएंगे। मैं तो वो टाइम से सोच रहा था, तो फिर मैंने सोचा क्यों ना जब अपने चैनल पे 1K सब्सक्राइबर हो जाएंगे, 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे, तो तभी लगवाएंगे। और फटाफट से चलते हैं हल्द्वानी। आप सोच रहे होगा आज कलीम का नाम क्यों नहीं लिया मैंने। कलीम के पास भी जाएंगे। कलीम जो है अभी शॉप पर है अपनी, तो कलीम की कॉल भी आई थी। कलीम कह रहा है एक फ़ोन, मैं अपना फ़ोन भी अपग्रेड करने की सोच रहा हूँ, तो वो बोल रहा था एक फ़ोन है देख लेना भाई, आजा दुकान पर। तो देखते हैं, अभी उसके बाद चलते हैं। उसके पास एक फ़ोन है, तो कौन सा फ़ोन है क्या है तो देखते हैं। कमेंट आ रहे थे भाई आपके फ़ोन की क्वालिटी जो है बढ़िया नहीं आ रही है, कुछ दिखता नहीं है साफ। तो मैंने सोचा क्यों ना फ़ोन भी अपग्रेड कर लिया जाए, तो फ़ोन भी लेते हैं कोई बढ़िया सा कुछ टाइम में। वैसे अभी कलीम की जैसे मैंने बताया कॉल आई थी, तो देखते हैं अगर वो फ़ोन बढ़िया लगता है तो वही ले लेंगे, अगर अच्छा होता है उसका कैमरा वैमरा। तो वैसे तो आईफोन ही बढ़िया बेस्ट रहता है क्वालिटी के लिए, तो मैं तो आईफोन ही सोच रहा हूँ। एंड देखते हैं अब क्या सीन है कलीम के पास पहुँचकर। और यार आप सोच रहे होगे ना, जैसा कि मैंने बताया कि मेरे 2 व्लॉग करप्ट हो चुके हैं। ये सीन मेरे साथ पता नहीं क्या चल रहा है, 2 व्लॉग क्यों डिलीट हुए मेरे, क्यों करप्ट हुए। चलो फर्स्ट टाइम हो गया तो मैंने कहा चलो हो गया होगा, लेकिन सेकंड बार फिर हो गया तो समझ नहीं आया होगा ऐसा। पूरा 1 महीने से ऊपर हो चुका है मेरे इस व्लॉग को आए गए। जो लास्ट व्लॉग था मेरा 1 महीने से ऊपर हो चुका है। यही सोच रहा होगा ना बहुत टाइम से व्लॉग नहीं आया, तो रीज़न यही था भाई जो कि मेरा जो 2 बार व्लॉग बनाया था बीच में, वो पूरा का पूरा करप्ट हो गया। हफ्ते में एक ही व्लॉग बनाता हूँ, क्योंकि मुझे टाइम नहीं मिल पाता है, क्योंकि मैं थोड़ा सा टाइम निकाल के हफ्ते के दिन ही व्लॉग बनाता हूँ जो छुट्टी होती है दुकान से। लेकिन दिन में दुकान पर ही रहता हूँ, लेकिन मेरे साथ सीन ऐसा हो गया तगड़ा कि चलो जो होता है अच्छे के लिए होता है। फिर मैंने सोचा क्या पता इसमें भी क्या अच्छा ही हो। और हाँ, फिर से मैं आपको शुक्रिया अदा करना चाहूँगा आप सभी का, सारे सब्सक्राइबर्स का, जितने भी नए जुड़े हैं एंड पुराने हैं, सभी को धन्यवाद बोलना चाहूँगा, क्योंकि अपने जो चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट हो चुके हैं। तो अभी मिलवाते हैं कलीम से भी, कलीम के पास चलते हैं, देखते हैं कौन सा फ़ोन है, फ़ोन कौन सा अपग्रेड करना है, फ़ोन भी लेंगे। तो दोस्तों पहुँच चुके हैं फाइनली कलीम के पास। और ये हंस रहा है। मैं ऊपर को जा रहा हूँ। पहले मैं इसमें गाड़ी में वाइजर लगवाऊंगा, एंड इसके बाद इसमें अपने चैनल का नाम लिखवाऊंगा, और फिर मैं निकल जाऊंगा राइट पर। आप लोग यही कह रहे होगे कि ये यही कहता राइट पर निकल जाऊंगा। कब जाएगा यही कमेंट आते हैं। चले जाएंगे भाई एक दिन,
आएगा दिन। मैंने तुझे एक स्टोरी टेक करी था। मुझे फ़ोन दिखा, फ़ोन के लिए बुलाया तूने? अरे सुन, रुक जा कैमरा ऑन क्यों कर रहा है? कैमरा ऑन करना ऑन है। ऑन है। देख तेरे लिए की स्टोरी मैंने लगाई व्हाट्सएप पे आज। तू मैं तू में तो है साथ में तो मैं इससे डायरेक्ट लगता हुआ वीडियो कॉल सब को ये मेरे पर नहीं, तेरे पर है। हाँ, क्यों नहीं जाना होता? सब कहीं जाने का होता भाई, 12 बजे या 13 बजे। क्यों दोस्तों, अभी टाइम नहीं है जाने का, 12 बजे है और ये कह रहा है 12 बजे कोई जाने का टाइम नहीं होता। खुद शॉप पे बैठा है और आज छुट्टी के टाइम पे। जानता हूँ मैं, छुट्टी है। ये कह रहा है पैसा पैसा पैसा, पैसा भी होना ज़रूरी है, सही बात है, जाने के लिए, घूमने के लिए। चल यार मैं चलूँ फिर उसके पास। तो दोस्तों मुझसे बोल रहा था फ़ोन है, एक फ़ोन था लेकिन वो ठीक नहीं था, क्योंकि वही था आईफोन एंड लेकिन उसकी बैटरी हेल्थ कम थी। मैं सोच रहा हूँ सेकंड हैंड ही बाय करने का, मगर एक मन कह रहा है कि सेकंड हैंड ले ले, एक मन कह रहा है कि नया ही ले ले भाई, क्योंकि सेकंड हैंड में फिर प्रॉब्लम आती रहती है, कभी कुछ प्रॉब्लम कभी कुछ प्रॉब्लम। क्योंकि अपना जो मन हो रहा है आईफोन ही लेने का हो रहा है, क्योंकि क्वालिटी जो है कैमरे की सिर्फ आईफोन में ही है भाई। मुझे तो आईफोन के अलावा किसी और कैमरे में क्वालिटी अच्छी लगी नहीं, किसी भी फ़ोन में, मतलब कैमरे की क्वालिटी। तो देखते हैं, लूँगा तो आईफोन ही, लेकिन कौन सा लूँगा ये नहीं पता। क्या हाल है आमिर भाई के? क्या बात, आज भी मेहनत में? अच्छा चलो आओ गाइस, आज का दिन तो ऐसा ही हो गया पूरा का पूरा, भागते भागते। इसका वाइज़र नहीं मिला, इसका बबल वाइज़र नहीं मिला, इसमें वाइज़र मिल रहा है तो पत्ती नहीं मिल रही है, एंड पत्ती से अटैच होगा और जब ही रुकेगा। एंड इनके पास आए थे रेडियम कराने के लिए, हमने सोचा आज गाड़ी का नाम लिखवाएंगे, जैसा बताया था मैंने, चैनल का नाम लिखवाएंगे अपने गाड़ी पर। तो पता चला यहाँ लाइट ही नहीं है, लाइट के बगैर काम नहीं होगा। हमारे तहसीम भाई कह रहे हैं कि लाइट के बगैर काम नहीं होगा, आज सुबह से लाइट नहीं है कहीं पर भी, पत्ती नहीं मिल रही है। अपना तो वो वाला हाल हुआ, जिसको दिया वो दिल्ली चली गई, और जान देने में तो दिल्ली चली गई, दिल्ली आ रही ना कुछ हो रहा। अब पता क्या होगा, काम करते हैं, गाड़ी उठाओ चलते हैं पहाड़। या तू दुकान जा रही है? सेलिब्रेट करने चल रहा है अपने मन के हो गए तो चल रहा है। मैं दुकान जा रहा हूं, तू दुकान जा। नहीं बार तो मिलता है। हाँ यार उसके दिन भी। मैं भी तो काम करता हूं, गाड़ी कर रहा हूं, हो नहीं रहा तुम्हारा काम। हाँ यार दिल्ली चले कल? हाँ चले, अभी चले हैं? बता, इसी को लेके चले वर्धन को। अपनी CBR थी तो टेंशन नहीं थी, ब्लैक वाइजर ऐसे ही लग जाता था, यहाँ पर नाम लिख देते। तो दोस्तों अभी जो है कलीम ने अपने एक और फ्रेंड को कॉल करी है, तो वहाँ देखते हैं चलकर। लाइट तो नहीं आ रही है फिलहाल, वाइजर एंड पत्ती मिल जाए तो आधा काम तो हो ही जाएगा अपना। दोस्तों वाइजर के लिए मैं इतनी जगह हो गया है, यहाँ तक कि शोरूम का भी आ गया। TVS सॉरी, बजाज का याद रहता क्योंकि यामा भी लाए थे ना हमने, तो उसके लिए कुछ और चाहिए था जो बाजार में मिलता। एंड अभी TVS के लिए मैं आया था, यहाँ पर भी नहीं है वो जो चाहिए था वाइजर तो मिल रहा है, एंड पत्ती नहीं मिल रही है। पत्ती किसी ने बताया था शोरूम मिल जाएगी, शोरूम में भी नहीं है। मैं तेरे से बोल रहा हूँ भाई, दिल्ली चल, दिल्ली चलेंगे, वहीं होगा सारा काम अपनी गाड़ी का। चल अभी चल, तो गाइस आपके सामने कह रहा है चलो अभी चल। टाइम वाला टाइम को छोड़, टाइम की क्या करे, सबके सामने कह रहा है। चल आ जा, छोड़ यार आज। दोस्तों अभी वापसी आ चुके हैं हम शॉप पर, वही हिसाब होता है लोड फेयर के बुद्धू घर को आए, एंड हम आ चुके हैं शॉप पर। और अभी आपके सामने ही क्या बोल रहा था, कहाँ चल रहा है देखो, आगा दुकान पर फिर बैठ गया। क्या बोल रहा था बोल? मैं कह रहा हूँ चल रहा है, ये कवर गिर गया था ना, हाँ कवर नहीं गिर गया था, लोड फेयर के दुकान पर आ गया। दोस्तों बहुत जगह हमने ट्राई कर लिया, जो हमारा काम आज होने का था वो नहीं हुआ, क्योंकि सैटरडे के दिन आधे से ज़्यादा तो शॉप बंद रहती है और यही छुट्टी का दिन होता है अपना, यही ब्लॉगिंग का दिन होता है, इसी में ही बनाते हैं ब्लॉग। तो बस क्या ही बताऊँ,
फिर लोड फेर के वापसी शॉप पर ही आना पड़ा, कहीं की जगह हो जाए। किसी ने बताया कि आज शोरूम खुला है क्योंकि दिवाली का टाइम चल रहा है, तो शोरूम खुला हुआ था। बजाज का तो बंद था एंड TVS का खुला हुआ था। TVS में गए लेकिन वहाँ पर भी वो सामान नहीं मिला। बोले वाइजर आना ही बंद होगा शोरूम में, तो आपको बाहर ही मिल सकता है, अगर मिलेगा तो इसका सामान बाहर की शोरूम में नहीं है। तो अब कल वल देखते हैं, अगर कल थोड़ा सा टाइम निकालते हैं, अगर कल मिलता है किसी के पास तो शॉप खुली होंगी तो कहीं, तो कल ही कराएंगे काम, आज तो मुश्किल है। तो दोस्तों बाइक का काम तो हुआ नहीं, अभी चलते हैं सीधा घर। घर से कॉल भी आ गई है, तो घर के लिए कुछ सामान लेना है, समोसे, दूध एंड दही। तो फटाफट से लेते हैं और चलते हैं घर। भाई साहब पेट्रोल ख़त्म। दिन भर हो गया गाड़ी के चक्कर में कि काम कराने के चक्कर में, तो काम भी नहीं हुआ और पेट्रोल भी ख़त्म। ध्यान ही नहीं रहा पेट्रोल डलाने का। क्या हाल है फैसल भाई? बस यार पेट्रोल ख़त्म हो गया था। तो दोस्तों अभी जैसे कि आपने देखा कि मेरे साथ कितना तगड़ा सीन हो गया था कि पेट्रोल ख़त्म हो गया। एंड ऐसा मेरे साथ कभी होता नहीं है, लेकिन मुझे आज डाउट ही लग रहा था। मैं करीम से कह रहा था भाई चल पहले पेट्रोल पंप पेट्रोल डलवा लेते हैं, तो बोला वहीं से डलवा लेंगे नीचे से। जहाँ शोरूम गए थे वहाँ पर भी फिर हमने बातों में ध्यान ही नहीं रहा बिल्कुल भी। जल्दी जल्दी में वहाँ पर जब मूड ऑफ हो गया था क्योंकि सामान ही कुछ नहीं मिला, तो अपने एक फ्रेंड मिल गया था फैसल, तो वो आ गया था, उसने तेल लगा दिया भाई। और भाई यहाँ से करीब 1.5 किलोमीटर दूर है, 1.5 किलोमीटर उसने पेड़ लगाया भाई। उसने तो लगा भी दिया, मुझसे तो यार पेड़ लगाना भी नहीं आता, मुझसे तो पैर भी नहीं लगता है भाई। मैं तो गाड़ी इधर उधर भगाता हूँ, उसने तो बहुत बढ़िया तरीके से अच्छे से पेड़ लगाया। शुक्रिया फैसल भाई, थैंक्स। और वीडियो देख रहे हो तो आप, तो आपने काफ़ी हेल्प करी। वैसे मेरे संगूठे में दर्द हो गया, इसको लटका लटका हैंडल में लटका नहीं रहा हूँ क्योंकि कुंडे छोटे हैं तो ये आ ही नहीं रहा है हैंडल में, दिक्कत कर रहा है। तो गाइस फाइनली पहुंच चुके हैं घर। ये रखा है सामान, फटाफट निकाल लो, भूख लग रही है बहुत तेज़ वाली।